सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। आज मैं दिखाने वाला हूँ क्यों चार्जर का जो यूएसबी केबल है उसको हम देखेंगे कि ये ठीक है या नहीं। ये वाला एकदम ठीक है, लेकिन ये थोड़ा पुराना हो गया है। 2 साल पुराना, अभी भी काम कर रहा है ये। मैं दूसरा वाला दिखा देता हूँ। दूसरा जो है ये भी 2 महीने पुराना हो गया है। इसमें थोड़ा गड़बड़ है। चार्जिंग का जो लाइट है वो बार बार आ जा रहा है एवं आ रहा है। ये वाला यूएसबी केबल खराब है। और ये वाला यूएसबी केबल बिल्कुल जो नया दिखता है, देखो बिल्कुल नया दिखता है। इसे हम टेस्ट करेंगे अभी। ये भी अब ठीक हो चुका है। और ये एकदम काले वाला, इसको भी हम थोड़ा टेस्ट करेंगे। बहुत गंदा हो गया था ये। और ये भी 1 साल पुराना है। ये भी एकदम परफेक्ट है, एकदम ठीक से काम कर रहा है। ये भी ठीक है। और हमारे पास एक लास्ट वाला केबल है, ये है। और ये है पिंक कलर का, जो लोगों का मानना है कि ये लड़कियों का है। इसे भी हम टेस्ट करेंगे थोड़ा सा। हाँ, ये खराब है। ये ठीक से काम नहीं कर रहा, आप देख सकते हो। सो आशा करें आपको वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। और कहीं भी दिक्कत आ जाए तो मुझे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर लिखना। ओके, बाय बाय।